तेज बारिश शुरू हो गई। मेरी दोनों छोटी चिड़ियाएं भी बारिश में भीग रही हैं। अगर ज्यादा देर बारिश होती रही तो मेरी दोनों छोटी चिड़ियाएं बीमार हो जाएंगी। मुझे जल्दी कुछ करना पड़ेगा। अरे रे, ये बारिश कितनी तेज हो रही है, मुझे तो बहुत सर्दी लग रही है। अरे मैं क्या करूं? ये टूनी चिड़िया तो बारिश में भीग रही है, जरूर ये कुछ ना कुछ करेगी। ये बहुत मेहनती है। ये टूनी चिड़िया बारिश से बचने के लिए कोई ना कोई तो घोंसला बनाएगी जिसमें ये बारिश के दिन काट सके। मैं भी इस टूनी चिड़िया के साथ उसी घोंसले में रह लूंगा। कालू कौआ टूनी चिड़िया के आश्रय पे बैठा होता है और वहीं वे टूनी चिड़िया बहुत ही ज्यादा चिंतित हो जाती है। एरी री, ये बारिश तो और बढ़ती ही जा रही है और सर्दी भी कितनी हो रही है। मेरी दोनों छोटी चिड़ियाएं तो बीमार हो ही जाएंगी। मुझे कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा अब। फिर टूनी चिड़िया बारिश से बचने के लिए कुछ न कुछ ढूंढने के लिए चली जाती है। फिर टूनी चिड़िया बारिश से बचने के लिए कोई न कोई जगह तलाश कर रही होती है। तो टूनी चिड़िया को सामने ही जमीन पर एक छाता पड़ा हुआ दिखता है। टूनी चिड़िया झट से उस छाते के पास आ जाती है। वाह भाई वाह, ये चीज तो बहुत ही जबरदस्त है। इसको अगर मैं अपने घोंसले के ऊपर लगा लूं तो हम बारिश से बच सकते हैं। चलो जल्दी से इसको अपने घोंसले में ले जाती हूँ। फिर टूनी चिड़िया उस छाते को अपने साथ घोंसले में ले जाती है। टूनी चिड़िया अपने घोंसले के पास वे छाता लगा लेती है और अब तो टूनी चिड़िया और उसकी दोनों छोटी चिड़ियाएं बारिश से बच चुकी होती हैं। वाह भाई वाह, मेरा आइडिया तो काम कर गया। ये बारिश की अब मुझे कोई चिंता नहीं। बारिश की एक बूंद भी मेरे घोंसले में नहीं आ रही है। वाह भाई वाह, इस टूनी चिड़िया ने अपने घोंसले के पास ये क्या चीज लगा ली है जिससे इसके घोंसले में एक भी बारिश की बूंद नहीं जा रही। चलो इस टूनी चिड़िया के पास जाता हूँ। फिर कालू कौवा टूनी चिड़िया के पास जाता है। अरे टूनी चिड़िया, ये तुमने अपने घोंसले के ऊपर क्या लगा लिया है? ये तो बहुत ही जबरदस्त चीज है। अब तो तुम्हारे घोंसले में एक भी बारिश की बूंद नहीं आ रही है। टूनी चिड़िया, तुम मुझे और मेरे राजू को अपने घोंसले में जगह दे दो जब तक के बारिश नहीं रुक जाती। हम दोनों को बहुत सर्दी लग रही है। हाँ कभी भैया, ये मुझे रास्ते से ही मिल गया था, इसीलिए इसको मैंने अपने घोंसले के साथ लगा लिया है। अब मैं सुकून से अपने घोंसले में आराम कर रही हूँ। क्यों भी भैया, साफ सी बात है, मेरे घोंसले में इतनी जगह नहीं है कि मैं आपको और आपके राजू को जगह दे दूँ। आप एक काम कीजिए, आप जाकर ढूंढिए, क्या पता आपको भी बारिश से बचने के लिए कोई न कोई चीज मिल जाए। फिर कालू कौवा उदास होकर अपने घोंसले में आ जाता है। एरी, खाने के लिए तो भोजन खत्म हो गया है। लगता है मुझे भोजन जमा करने के लिए जाना पड़ेगा। अरे तुम दोनों यहीं रहना, मैं जरा अभी भोजन ढूंढ कर आती हूँ। तुम लोग कहीं पर भी मत जाना।